चलो दोस्तों, मैं घास खा लेती हूँ। यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है। कितनी प्यारी प्यारी घास है। घास में छुप जाता हूँ, घास में। बचाओ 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 बचाओ। अरे ये कौन है? किसने इसको मारा है? बकरी को मुझे बचाना चाहिए। अरे शेर, तेरी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि तूने बकरी को मारा? ले बकरी बहन, तुम उठ जाओ। अब तुम बिल्कुल निश्चित रहो, अब सब ठीक होगा। थैंक यू हाथी भाई, थैंक यू।